दोस्तों, कार के फ्यूल कैप को टाइट करते समय आपने ये जो क्लिक की साउंड आती है तो ये ज़रूर सुनी होगी। तो ये जो क्लिक की साउंड आती है फ्यूल कैप से, तो इसका मतलब ये होता है कि जो फ्यूल टैंक है कार का तो वो अच्छी तरह से सील हो गया है। तो ये जो फ्यूल कैप होता है तो इसको नॉर्मली 3 क्लिक तक टाइट किया जाता है। तो अगर ये जो फ्यूल कैप होता है तो इसको टाइट करते समय इसमें से क्लिक की साउंड नहीं आ रही, तो इसका मतलब ये है कि जो कैप है फ्यूल कैप है तो इसमें प्रॉब्लम है, तो इसको चेंज कर लेना चाहिए। क्योंकि ये जो फ्यूल कैप होता है तो ये कार के एमिशन कंट्रोल सिस्टम का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है, और अगर ये कार के फ्यूल टैंक को अच्छी तरह से सील नहीं करेगा तो इसके कारण जो इंजन चेक लाइट होती है तो वो भी ऑन हो सकती है। तो होप करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।